छुआर कंडीशन बहुत खराब अच्छी। ये हूँ ता बापा कंडीशन बहुत खराब अच्छी क्रिटिकल अच्छी। यार स्किन पूरा डैमेज हो जाए। 2 दिन तले आपको मेडिसिन भी दि जाइए कुर्मी मेडिसिन शायद कौन कहल कुर्मी जोगुर एमती हो किंतु वर्तमान कंडीशन बहुत डैमेज अच्छी। स्किन बहुत माने कौन कहल खराब हो जाए। आपको खाली आम मेडिकल धरिकी जाऊँ डॉक्टर कथबार्ता हो डॉक्टर कहते जे सकाळु धरिकी आसबार लगी। तो वीडियो को सब्सक्राइब कर रखी था चैनल को सब्सक्राइब कर दूँ आगू को बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो आसो किंतु यार आमर 100 to 101% रहा ठीक करने को। स्किन फुल मात्रा डैमेज होगी वीक हो जाए बॉडी किंतु डॉक्टर कहते काली आस धरिकी आसला पर देखा कौन हो कौन नहीं। खाइबा भी दिखाई खाऊ ना मन मारिकी अच्छे 2 जन बाकी बाहर कुआडे अच्छा ये गोटे पूरा डैमेज हो जाए बॉडी टू नहीं स्किन पूरा डैमेज होगी। देखा जाओ काली आपको मेडिकल नेला पर कौन कहते डॉक्टर। तो चैनल को सब्सक्राइब कर रखी था एमती हेल्पफुल वीडियो देखिए आगू को आपण मानक गोटे सपोर्ट आम आगू को बढ़ू।